और तेज धूप से आग लग जाती है। तोता पेड़ को बचाने की कोशिश करता है, पौधे पर बहुत सारा पानी डालता है और उसका ख्याल रखता है। अब पेड़ बड़ा हो जाता है और फल लगाते हैं। तोता फलों को खाता है और पेड़ पर घोंसला बनाकर रहने लगता है और बहुत सारे अंडे देता है। फिर एक दिन उसी पटरी पर ट्रेन आ जाती है। तोता ट्रेन को रोकने की कोशिश करता है, लेकिन ट्रेन पेड़ से टकरा जाती है और पेड़ टूटकर बिखर जाता है। घोंसले के साथ अंडे भी नीचे गिर जाते हैं। लेकिन अगले दिन उसी पेड़ से एक नया बेरी का पौधा उगाता है और फल लगाते हैं। लेकिन तोता फिर भी रोने लगता है। फिर आपने लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।